तो गाइस सौरभ जोशी लेने वाला है न्यू कार जो कि है मिनी कूपर। ये देखो भाई पसंद भाई, मैं तो सोच रहा हूँ ले लेनी चाहिए। खाओ माँ कसम। कुछ टाइम चला लेंगे के बाद 6 महीने वाली स्कीम पकड़ लिया सालो। भाई पकड़ा गया भाई, 6 महीने वाली स्कीम लगाने की कोशिश भाई। अरे नहीं यार गाइस, हमारी कोई गाड़ी ऐसी 6 महीने ऐसा कुछ नहीं होता गाइस। वो तो बोल रहे हैं कि कोई भी 6 महीने वाली स्कीम उनकी गाड़ी भी नहीं होती। बस देखा जाए सही कह रहे हैं क्योंकि उनको साल हो चुके हैं, मतलब 2 साल तो पोर्श लिए हो गए और मतलब 1 साल जी वैगन लिए हो गए, तो मतलब वो ऐसे तो नहीं करते वैसे बनने हैं। और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब